नेचुरल लाइफस्टाइल प्रेजेंट्स प्राकृतिक जीवन शैली द्वारा रोगों से बचाव। आम तौर पे इस शरीर के अंदर कोई भी रोग हमें बिना चेतावनी दिए नहीं आता। किसी को हार्ट अटैक आए, उससे वर्षों पहले अंजाइना पेन आता है। आम तौर पे हम समझें या ना समझें वो अलग बात है। ये हाई ब्लड प्रेशर, शुगर भी, आने वाले बड़े बड़े रोग, किडनी फेलियर, हार्ट अटैक, इन सब के लिए चेतावनी के रूप में हमें आई हैं। हमने अभी सतर्क होना है। तो हमें चेतावनी मिलती है ईश्वरीय शक्ति के द्वारा। क्या हमारी भूख को मार दिया जाता है और फिर एक और चेतावनी, हमारे मुंह के स्वाद को बदल दिया जाता है। बुखार की अवस्था में हमें पानी भी कड़वा लगता है। खाने वाले हर पदार्थ का स्वाद बदला बदला सा लगता है। अंदर से हमें ईश्वरीय शक्ति ये कहती है, ऐ मानव, इस अवस्था में तेरे को पानी भी कड़वा लग रहा है, तो ठीक से पानी भी नहीं पचा सकता, भोजन कहां से पचेगा। हमारे सामने सवाल आते हैं, बहुत पढ़े लिखे भी आते हैं हमारे प्रोग्रामों में। बहुत कम ऐसे डॉक्टर हैं जो यहाँ पर बैठ के शरेआम बोलते हैं कि यही एक रास्ता है, नेचुरल लाइफस्टाइल, जिसके द्वारा व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है। नहीं तो दूसरे बहुत डॉक्टर मानते हैं, लेकिन सामने नहीं आते बोलने के लिए। मन अपने अपने सोच की बात है, समझ की बात है। तो नज़ला जुकाम बुखार की हालत में हमें अंदर से चेतावनी मिलती है, हमारी भूख को मार दिया जाता है। हमें फिर बहुत ऐसे प्रश्न आते हैं ऐसे डॉक्टरों के द्वारा, क्या आपके पास तो कोई लेबोरेटरी नहीं है, आपके पास तो कोई टेस्ट नहीं है, कोई प्रमाणित करो, आप जो बात कहते हो इसको प्रमाणित तो करो। मैं कहता हूं हाथ जोड़ के, ठीक है, मानता हूं हमारे पास कोई लेबोरेटरी नहीं है। हम तो ये पेट की पट्टी, ये माथे की पट्टी, ये अनीमा, एक दो सामान ये लेके बैठे हुए हैं, इसके अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है। लेकिन एक बात ध्यान से सुन लें, जो हमारे पास लेबोरेटरी है वो किसी साइंस के पास हो नहीं सकती। अच्छा जी, क्या? सुनिए, 84 लाख जीव जंतु है जिन्होंने अपने घर में गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली को रखा है, पाला है। अगर नहीं रखा तो रख के देख लेना। अगर गाय को बुखार हो जाए, गाय के चोट लग जाए सड़क के ऊपर, आप उसके आगे जितना मर्जी अच्छा घास रख दो, खाएगी नहीं। कोई पशु पक्षी चोट लगने पर, बीमार होने पर, जहां बुखार होने पर भोजन नहीं करते। तजर्बा करके देखें कभी, मानव करता है। इससे बड़ी लेबोरेटरी कोई हो सकती है क्या? इससे बड़ा प्रमाण कोई हो सकता है क्या? वो सब स्वस्थ रहते हैं, हम रोगी रहते हैं, क्योंकि इस अवस्था में हम अनाज लेते हैं। आपको भूखा नहीं रखूंगा, डरना मत। अनाज लेते हैं हम इस अवस्था में। पहले के दिनों में जब हमें बुखार हो जाता था, वैद्य लोग हमारे अनाज को बंद कर देते थे। पुड़िया, एक छोटी सी पुड़िया पकड़ा देते थे, उसी से बुखार ठीक हो जाता था। आज हम अनाज खाते हैं, परहेज नहीं बताया जाता, ढेर सारी दवाइयां खाने के बाद भी बुखार नहीं जाता महीनों भर। क्या कारण है? हुआ क्या? जैसे जैसे पैसे की दौड़ बढ़ी, जो वैद्य डॉक्टर लोग परहेज ज्यादा बताते थे उनके पास रोगी कम जाते थे, और जो परहेज कम बताते थे उनके पास रोगी ज्यादा जाते थे। आज हालत इतनी बिगड़ गई, आप कोई भी बड़े से बड़ा रोग का इलाज कराने जाओ, अधिकतर
जब तक आप नहीं पूछोगे वो आपको परहेज बताने के लिए तैयार नहीं है। कहते हैं बस इसको दवाई को खाओ और आते रहो। तो नजला जुकाम बुखार की अवस्था में भोजन नहीं करना। क्या करना है? भूखे भी नहीं रहना, भूख नहीं लगती, मन को भूख लगती है। नारियल पानी आजकल सब जानते हैं, हरा नारियल डाब, ये ग्लूकोस है। हम हॉस्पिटल में जाते हैं, 10-10 दिन तक लेटे रहते हैं इंट्रावीनस ग्लूकोस के ऊपर। कहते हैं इसमें से सारी ताकत मिल जाएगी। ये नारियल पानी में भी शुद्ध जल है, शुद्ध मीठा है, शुद्ध ग्लूकोस है, शुद्ध नमक है। आपको कोई कमजोरी नहीं आएगी। इसको पी लेना दिन में 1, 2, 3, 4, 5 दफा, बस काम बन जाएगा। पेट की पट्टी लगाएंगे, जरूरत हो तो नीमा लेंगे, माथे की पट्टी लगाएंगे। बताऊंगा आगे चल के कैसे काम बनेगा। सुबह शाम 2 टाइम बॉडी को स्पंज कर लेना। गीले कपड़े से पहले पोंछ लेना, फिर सूखे कपड़े से पोंछ लेना और कपड़े बदल लेना अगर पसीना आता है तो। पहली गलती दवाई खा के काम पे जाना। दूसरी गलती अनाज खाना नजला जुकाम बुखार की हालत में। तीसरी गलती, ध्यान से सुने, हम रात को शादी ब्याह में जाते हैं, वहां पर सभी तरह के व्यंजन चख के देखते हैं। 100 रुपए का शगन दे के 200 रुपए का खाने की कोशिश करते हैं। सच्चाई है एक। तो सुबह दस्त लग जाते हैं। सुबह दस्त क्यों लगे? अंदर वाला वैद्यनाथ नहीं चाहता शरीर के अंदर गंदगी हो। वो गंदगी की सफाई करना चाहता है, शरीर की सफाई करना चाहता है, तो दस्त लग जाते हैं। हम खुद ही डॉक्टर के पास जाते हैं, जाके बोलते हैं रात पार्टी में चले गए, वहां बदपरहेजी हो गई, उल्टा सीधा खा लिया, अब मेरे को दस्तों को बंद करने की दवाई दे दो। अर्थात गंदगी को अंदर रखने की दवाई दे दो। जरा सोचिए, जो दवाई दस्तों को बंद करेगी वो कब्ज करेगी, तभी तो दस्त बंद होंगे। वही कब्ज आगे चल के बवासीर बनेगी, वही रसौली बनेगी, वही कैंसर बनेगी। मैं कहना क्या चाहता हूं, अगर उल्टी की अवस्था में उल्टी की गोली, दस्तों की अवस्था में दस्तों की गोली और जुकाम की अवस्था में जुकाम की गोली ना खाई जाए तो कैंसर हो नहीं सकता। पहले के बच्चों की नाक बहती रहती थी, आज भी देहात में जाएं तो बच्चों की नाक बहती रहती है। और हम पढ़े लिखे दिल्ली जैसे शहरों में रहते हैं, बच्चों की नाक सफाचट। डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं, फीस देने की जरूरत नहीं, हम पढ़े लिखे हैं। घर में ही सेट्रीजिन वगैरह कुछ ना कुछ वगैरह की शीशी रख ली जाती है। बच्चे को जुकाम होता है, तुरंत आधा चम्मच पिला देते हैं, गंदगी वहीं रुक जाती है। वही गंदगी आगे चल के खांसी बनती है, वही दमा बनता है, वही टीबी बनती है, वही रसौली बनती है, वही कैंसर बनती है। अगर तीव्र रोगों को नजला जुकाम उल्टी दस्त बुखार फोड़ा फुंसी जो छोटी उम्र में आते हैं, ये रोग अधिकतर बच्चों को ज्यादा आते हैं। गला खराब, टॉन्सिल्स, साइनस, मम्स, कनपेड, ये सब बच्चों को आते हैं। जब छोटी उम्र में इसको दवाई खा के अंदर दबाते हैं, यही रोग वहां कहा जाता है रोग कई प्रकार के होते हैं। हम कहते हैं रोग तो एक ही है, उसकी अवस्थाएं अलग अलग हैं, स्टेजेस अलग अलग हैं। पहली स्टेज तीव्र रोग, प्राण शक्ति का अंदर से तीव्र गति से स्वस्थ करने का प्रयास, नजला जुकाम बुखार उल्टी दस्त। दूसरी स्टेज, जब हम दवाई खा के नजला जुकाम बुखार को अंदर दबाते हैं, फिर बीच वाली उम्र में हमें क्रॉनिक डिजीज आती हैं, मंद रोग आते हैं। बीच वाली उम्र में हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, जोड़ों का दर्द, अल्सर, पथरी, मोटापा, आर्थराइटिस, रूमेटिज्म, गाउट, जो भी कहो,